तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं बजट में आने वाला है फ्री फायर वाला गेमिंग पीसी। अब जरूरी नहीं है कि यहाँ पे खाली आप फ्री फायर ही खेलो, यहाँ पे यार और भी गेम्स खेल सकते हो, जैसे GTA 5 हो गया, PUBG एमुलेटर हो गया, फोर्जा हॉरिजॉन 4 हो गया। ऐसे जो गेम्स है लो एंड वाले गेम्स वो आप यहाँ पे खेल सकते हो। एंड ये वाला जो पीसी इसको आप आराम से बना सकते हो यार 25 से 30 हज़ार के आसपास। अब इस वाले पीसी को हम बना रहे हैं अथर्व भाई के लिए, जो कि रहने वाले हैं महाराष्ट्र से। तो ये वाला जो पीसी है जाने वाला है महाराष्ट्र। अब अगर आपको भी बनवाना था कुछ इसी तरह का गेमिंग एडिटिंग या फिर स्ट्रीमिंग पीसी या फिर खाली फ्री फायर खेलने के लिए पीसी, तो यार अब आपका पीसी डायरेक्ट हमसे बना सकते हो एकदम आसानी से। हमारे इंस्टाग्राम की जो आईडी है वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, यहाँ पे जाओ डायरेक्ट मुझसे ही वीडियो या वॉइस कॉल पे प्रॉपर डिस्कशन करके आज ही ऑर्डर कर दो अपने लिए ऐसे ही ब्रांड न्यू चमचमाता हुआ गेमिंग पीसी। हम आपके पीसी में विंडोज़ एंड गेम इंस्टॉल करके आपके डोर स्टेप तक डिलीवर करवा देंगे। सो गाइस ये रहे वो बजट वाले पार्ट्स जो कि हम इस वाले पीसी में यूज़ करने वाले हैं। अब प्रोसेसर से स्टार्ट कर लेते हैं। तो प्रोसेसर बजट वाले बिल्ड में हम ये वाला लगा रहे हैं जो कि है Ryzen 5 4600G। अब ये आप लोगों को काफ़ी बजट में देखने मिल जाता है। एंड कमाल की चीज़ तो ये है कि भाई यहाँ पे आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। एंड वेगा का APU देखने मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये वाला प्रोसेसर लगाएंगे। सील एंड सीरियल नंबर आप लोग देख लो, पूरा पैक है। तो फटाफट से मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ। अब AMD के जो प्रोसेसर्स की अच्छी बात लगती है मुझे ये है कि भाई ये अनलॉक्ड CPUs आते हैं। दैट मीन्स कि आपको ओवरक्लॉक करने की आज़ादी मिल जाती है। यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं, फ्रीडम ऑफ ओवरक्लॉक यहाँ पे आपको मिल जाता है। अब बॉक्स के अंदर अब ये रहा हमारा प्रोसेसर जो कि है 4600G। फिलहाल इसको साइड में रखेंगे। थोड़े बहुत पेपर वेपर देखने मिल जाते हैं, मैनुअल। एंड यहाँ पे हमको स्टॉक कूलर मिल जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसको हम यूज़ करने वाले हैं। तो कोई आफ्टर मार्केट एयर या लिक्विड कूलर हम यहाँ पे नहीं लगा रहे हैं। आफ्टर दैट गाइस मदरबोर्ड के लिए भी यहाँ पे हमने एक बजट कैटेगरी में अच्छा सा मदरबोर्ड लगाया है जो कि है MSI का B450M A Pro Max मदरबोर्ड। अब ये 5000 सीरीज़ वाले CPUs को आउट ऑफ द बॉक्स सपोर्ट करता है। बाकी 2 RAM स्लॉट NVMe के स्लॉट के साथ आता है। कुछ इस तरह की आपको पैकेजिंग देखने मिल जाती है। एंड यहाँ पे सील मदरबोर्ड वाले पॉलीथीन में आपको देखने मिलती है यहाँ पे। तो अगेन इसको भी मैं अनबॉक्स कर लेता हूँ। अब सील दिखा के अनबॉक्स करने का रीज़न यही है, जिसका पीसी है भाई उसको पता रहे कि यार उसका पीसी हम उसके सामने ही बना रहे हैं। तो ये रहा हमारा मदरबोर्ड। एक क्विक ओवरव्यू आप लोग ले सकते हो। 2 RAM स्लॉट, NVMe का स्लॉट एंड ये हमारा PCI का स्लॉट। साइड में इसको हम रखेंगे। एंड आफ्टर दैट गाइस रैम के लिए यहाँ पे हम 8 GB की सिंगल स्टिक लगा रहे हैं। बजट को देखते हुए D30 रैम है XPG की। ये आप लोगों को यार काफ़ी कम प्राइजेस पे फ़िलहाल मिल जाती है। हालांकि रैम की प्राइजेस नहीं बढ़ी है, बट जो हमारी NVMe है ना उसकी प्राइजेस बढ़ गई है। अगर हमने पहले NVMe का स्टॉक कर लिया होता ना ढेर सारा, तो ये रही हमारी रैम। एंड गाइस इसके बाद यहाँ पे हमारा जो NVMe है ये रहा। अब ये ADATA की 512 GB की NVMe है। Legend 710 Zen 3 वाली NVMe है। अगेन सील व्हील देख लो, हीट सिंक के साथ आती है, बजट में आ जाती है, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। तो इसीलिए हम यहाँ पे ये NVMe लगा रहे हैं, कोई सेकेंडरी हार्ड ड्राइव नहीं लगा रहे हैं। यहाँ पे हम इसको साइड पे रखते हैं। लास्ट में पावर सप्लाई अनबॉक्स करने के बाद पीसी को बना लेते हैं। तो ये वाला PSU लगा रहे हैं जो कि बजट बिल्ड के लिए ठीक है। अगर आप लोगों का बजट थोड़ा सा और था तो आप लोग यार 80+ ब्रॉन्ज के साथ जा सकते हो, आप लोगों को थोड़ा सा एक्सपेंसिव मिल जाएगा। ये रहा हमारा पावर सप्लाई 450 वोल्ट का है। इसको हम इस वाले बिल्ड में यूज़ करेंगे। लास्ट में केस के लिए यहाँ पे हम लगा रहे हैं एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला उनका ICE 150 TG कैबिनेट। 3 पंखे आपको यहाँ पे मिलते हैं एंड इनके कलर्स को आप चेंज कर सकते हो। ऊपर आपको एक डेडिकेटेड बटन देखने मिल जाता है। साथ ही साथ में रियर में कोई फैन नहीं है, चाहो तो आप लगा सकते हो। फ्रंट में मेश पैनल है। तो एयर फ्लो वाइज बजट में बढ़िया कैबिनेट है। डिसेंट सा एयर फ्लो ऑफर आपको करवा देता है। एंड बेसिक से सारे फीचर्स के साथ आता है। टेम्पर्ड ग्लास, PSU श्राउड, ये सभी कुछ आपको देखने मिल जाता है। तो ये वाला केस लगाएंगे, बाकी अगर आप लोग चाहो तो कोई और लगा सकते हो। अब फटाफट से इस वाले पीसी को हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये दोनों जो ब्लैक वाली प्लास्टिक है इसको हम निकाल लेंगे। स्टॉक कूलर लगाने वाले हैं तो इनकी हमें फ़िलहाल के लिए ज़रूरत नहीं है, बाकी आप इनको संभाल के रख सकते हो। फ्यूचर में अगर आपको कोई आफ्टर मार्केट एयर या लिक्विड कूलर लगाना होगा तब ये प्लास्टिक्स आपको काम आएंगी एंड तब आप ढूंढते फिरोगे। जब हम किसी चीज़ को ढूंढते हैं ना शिद्दत से तो हमको जल्दी मिलती नहीं है, संभाल के रखने में ही भलाई है। अब ये रहा हमारा स्टॉक कूलर गाइस जो कि हमको फ्री में देखने मिल जाता है। ये इसके ऊपर पहले से पेस्ट लगा हुआ आता है। एंड काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई पेस्ट तो आपने लगाया नहीं, तो भाई पेस्ट प्री अप्लाइड आता है। अब इसको लगाना आपको बताता हूँ। ये जो AMD वाला लोगो है ना, इसको आपको सिंपली ये रैम वाले लोगो से अपोजिट के साइड रख देना है, उल्टा साइड। एंड बैक प्लेट के ऊपर आराम से ऐसे आप स्क्रूज़ को अलाइन कर लो एंड प्यार से इसको ऐसे रख दो। बस रखते ही आपका काम नहीं ख़त्म हो जाएगा।
बीच में एक ऐसे एक उंगली रख दो एंड स्क्रूज़ को टाइट कर लो, चारों स्क्रूज़ को, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। तो स्टॉक कूलर गाइस हमने लगा दिया है एंड अब बारी आती है इसके वायर की, ताकि हमारा फ़ैन चल सके। एक फोल्ड मान लो, फोल्ड मारना तो कंपलसरी है भाई। उसके बाद CPU फ़ैन वाले हेडर में इसको लगा दो, कुछ इस तरह से इसको ऐसे छुपा दो आप, इस तरह से, ताकि क्लीन लगे। तो स्टॉक कूलर प्रोसेसर लगा दिया है। अब हम लगा लेते हैं अपने रैम को। अब रैम लगाना भी आपको मैं एकदम करीब से दिखा देता हूँ। अब देखो ये जो रैम वाला स्लॉट है ना, इसके बीच में एक छोटा सा होल दिख रहा होगा आपको। इस वाले होल को आपको इस वाले होल से मैच करना है एंड इस तरह से आपको दोनों साइड खोलनी है। प्यार से इसको इसमें रख देना है, दोनों साइड से ऐसे थोड़ा सा दबा देना है, कट करके आवाज़ आएगी। देखा, ये लग गया रैम। एंड इसके बाद हम अपनी NVMe को लगा लेंगे। बट यहाँ पे जो ये NVMe वाला स्क्रू है ये काफ़ी दूर है, तो इसको हम निकाल के पहले इसमें लगाते हैं। एंड उसके लिए छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर ले लो। एंड यार NVMe वाला जो स्क्रू है वो तो हमने NVMe वाला स्क्रू तो हमने निकाला नहीं, जो कि आपको मदरबोर्ड वाले बॉक्स में मिल जाता है। तो NVMe वाला स्क्रू एंड हमारी IO सेल निकाल लेते हैं हम। तो ये रही गाइस हमारी NVMe SSD। इसको निकाल के हम सीधा NVMe वाले स्लॉट में लगा देंगे कुछ इस तरह से। एंड उसके बाद यहाँ पे स्क्रू मार देंगे जो हमको मिला है, नहीं मारेंगे तो ये ऐसे उठ जाएगा। तो गाइस स्क्रू को हमने टाइट कर दिया है एंड हमारी जो NVMe है वो प्रॉपर लग गई है। तो यहाँ तक का जो हमारा काम था इसको बनाने का ये हमने कंप्लीट कर लिया। प्रोसेसर, स्टॉक कूलर, रैम एंड NVMe को हमने लगा दिया है। अब इसको डाल लेते हैं कैबिनेट के अंदर। के पास 25 से 30 हज़ार रुपए रहेंगे तो आप लोग कौन सा स्पेक्स लेना पसंद करोगे? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। देखते हैं कि यार आप लोगों के मन में कौन कौन से स्पेक्स आ रहे हैं। बाकी अगर ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना। मैं मिलता हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।